हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फार्मा मेडिसिन पर। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आपको आज हम बताने वाले हैं आस्थाकाइन DX सिरप के बारे में। आस्थाकाइन DX जो सिरप आती है, यह आती है, ये मैनकाइंड की ही एक डिवीज़न है। लाइफ स्टार कंपनी की आती है मैनकाइंड की, और इसके बारे में हम जानेंगे यूज़ इसके, साइड इफ़ेक्ट इसके, और किसको देना है, क्या प्रिकॉशन है, इस सब के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो बात कर लेते हैं हम इसकी MRP की। तो आपको MRP इसकी अभी आ रही है 64 रुपीज़। ये 60 ml में आती है। इसके अंदर देखते हैं हम, इसके अंदर रहता है डेस्टोमेथार्फोन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनिरामाइड मिलेट एवं फेनिलेफ्यूरिन हाइड्रोक्लोराइड इसके अंदर रहता है। ये सभी इसके अंदर रहते हैं। बात कर लेते हैं ये किस काम में आती है। तो ये यहाँ पर इसको स्पष्ट दिया गया है, फॉर ड्राई कफ ओनली, मतलब कि आपको जो कफ होता है, खांसी चलती है, उसमें इसका यूज़ किया जाता है, ड्राई कफ में, जिसमें हमें सूखी खांसी चलती है वहाँ पर इसका यूज़ किया जाता है। और इसकी ख़ास बात यह है कि आप देख सकते हैं इसका शुगर फ्री है। ये शुगर फ्री ये सिरप बनाया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कितने mg में क्या क्या है। इसमें डेक्सटोमेथार्फोन है 15 mg, क्लोरोफेनिरामाइन है 2 mg, उसके बाद फेनिलेफ्यूरिन इसमें दिया गया है 5 mg। ये सब इसके अंदर दिए गए हैं। बहुत अच्छा काम करता है ये सिरप अपने कफ के लिए। इस 60 ml का यूज़ ज़्यादातर बच्चों में किया जाता है। तो आप इसके सावधानी की बात कर लेते हैं। क्या सावधानी है? तो सावधानी इसकी यही है कि आपको हमेशा डॉक्टर की सलाह में से देना है। और अगर इसका बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। तो इसका साइड इफ़ेक्ट ओवरडोज की स्थिति में ही देखा गया है। यदि ओवरडोज किसी को होता है तो उसके पेट में जलन हो सकती है, दस्त लग सकते हैं, या स्किन पे रैशेस हो सकते हैं। ये भी सभी इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। तो आपको डॉक्टर की सलाह से ही लेना है। ठीक है, धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।